मैंने पहले एक वीडियो डाला था कि मुझे लग रहा था मेरे स्पीकर्स में थोड़ा-सा रैटलिंग साउंड आ रहा है, तो मैंने स्कोडा को कंप्लेन किया था, तो उन्होंने कुछ टाइम लगाया बट फाइनली उनके टेक्नीशियंस आए थे। मतलब मैं गया था उनके सर्विस सेंटर में एंड वहाँ पे जाके मैंने इसको ठीक करवाया एंड उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया। मैं झूठ नहीं बोलना चाहता बट उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया एंड इसको इंस्टॉल कर दिया मुझे एंड मुझे अब कोई इश्यूज़ नहीं है। एंड मैं सच बताता हूँ, मैं एम वेरी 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 हैप्पी विद जर्मन कार्स एंड ये चलाने के बाद मुझे ये छोटे-मोटे माइनर इश्यूज़ हैं जो कि रेक्टिफ़ाई कर दिए जाते हैं। तो मुझे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं है, बस यही हाँ, मेरा सीट कवर वाला इश्यू सॉल्व नहीं हुआ, बाकी आई एम हैप्पी विद द कार।